Hello students. So in the series of the previous year questions, in the last video I discussed the CAT 2021 slot 2 and question number 5 to 8. And in this video I will discuss from the question number 9 to 12. So again same rule, आप लोग पहले वीडियो पोस्ट करोगे, ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन बाय योरसेल्फ एंड देन चेक माय मेथड कि हम कितना इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, कि ये क्वेश्चन हमें एग्जाम में अटेम्प्ट करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था। ठीक है, ये किस सेक्शन से पूछा गया है और मतलब यू शुड अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन इन द फर्स्ट राउंड और नॉट, वो भी मैं आपको लोगों को यहीं पे डिस्कस करते हुए चलेंगे। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 9. So in the question number 9, if a rhombus has area 12 square centimeter and side length is 5, then the length of its longer diagonal. ये तो क्लियर हो गया कि ये क्वेश्चन हमसे मेंसुरेशन से पूछा गया है, 2D का क्वेश्चन से, मतलब ज्योमेट्री का क्वेश्चन है। एंड चलिए देख लेते हैं। अब देखो, अब आपके पास में रोम्बस दिया हुआ है, ठीक है, और मुझे पता है कि रोम्बस का जो एरिया होता है, दो फॉर्मूले में यहाँ पे यूज होते हैं। एक फॉर्मूला होता है रोम्बस के एरिया का ए स्क्वायर इंटू साइन थीटा, ठीक है, बट यहाँ पे एंगल दिया हुआ नहीं है मुझे। ए इज द साइड ऑफ द रोम्बस, बट मैं ये फॉर्मूला नहीं यूज करूंगी। दूसरा फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, हाफ ऑफ d1 इंटू d2, मतलब जो आपके पास दो डायगोनल है और ये एरिया किसके इक्वल है, दिस एरिया इज इक्वल टू 12 स्क्वायर सेंटीमीटर। फर्स्ट मुझे समझ में आ गया। फर्स्ट फॉर्मूला आई यूज्ड हाफ ऑफ डायगोनल 1 इंटू डायगोनल 2 इज इक्वल्स टू 12 and we know the relation between the diagonals and the side of the rhombus. क्या रिलेशन होता है, अगर आपके पास ये rhombus है and we know जो rhombus के diagonal होते हैं bisect each other at 90 degree. मैंने क्या बोला, bisect each other at 90 degree. तो अगर if this diagonal is d1 तो हाफ कितना हो जाएगा, d1 by 2 का स्क्वायर एंड सेकेंड डायगोनल का हाफ d2 by 2 का स्क्वायर एंड दिस इज इक्वल टू a स्क्वायर। ठीक है, पाइथागोरस हमने यहाँ पे यूज की बिकॉज दिस इज 90 डिग्री। तो a स्क्वायर तो 5 का स्क्वायर हो जाएगा 25। तो यहां से हमें दूसरा रिलेशन मिला d1 स्क्वायर प्लस d2 स्क्वायर इज इक्वल्स टू, ये 4 इधर चला जाएगा 100। नाउ यू हैव टू इक्वेशन कि d1 d2, यहां से आपके पास d1 d2 का वैल्यू कितना आ जाएगा 24 एंड d1 स्क्वायर प्लस d2 स्क्वायर का वैल्यू 100 and we know the formula of a plus b का होल स्क्वायर एंड a minus b का होल स्क्वायर, वही हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं। So if I write the a plus b, तो a plus b का स्क्वायर करो या स्क्वायर रूट, ये हो जाएगा आपके पास d1 स्क्वायर प्लस d2 स्क्वायर माइनस, यहाँ पे प्लस में यूज कर रहे हैं तो प्लस में आएगी आपके पास में वैल्यू 2 टाइम्स ऑफ d1 इंटू d2। ठीक है, तो d1 स्क्वायर प्लस d2 स्क्वायर का वैल्यू 100 और ये हो जाएगा 48, तो 148 हो जाएगा। आप इसको, क्योंकि आपके पास थोड़ी सॉर्टेड वैल्यू है, तो अगर आप यहाँ पे 4 कॉमन लेते हो तो यहाँ से 4 3 12 एंड 4 7, दैट मीन्स 2√37। ट्राई करो उसको सॉल्व करने का, क्योंकि दिस इज 4 इंटू 37, 4 बाहर आएगा तो 2√37। सेम केस d1 माइनस d2 का वैल्यू, d1 माइनस d2 में क्या हो जाएगा, रूट ऑफ, अब देखो अगर आपको एग्जाम में ये फॉर्मूला याद, आप लिखोगे थोड़ी ना, वो तो मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, दैट्स व्हाई आई एम राइटिंग दिस फॉर्मूला। ठीक है, तो d1 माइनस d2 में माइनस 2 d1 d2 हो जाएगा, तो ये बनेगा 100 माइनस 48 और 100 माइनस 48 कितना हो जाएगा, 100 माइनस 48 इज 52, तो रूट ऑफ 52 एंड 52 होता है आपके पास 13 इंटू 4, तो ये वैल्यू भी हो जाएगी 2√13। ठीक है, आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया। मुझे गिवन था d1 इंटू d2 एंड d1 स्क्वायर प्लस d2 स्क्वायर, तो जस्ट आई फाइंड द टू इक्वेशन d1 प्लस d2 एंड d1 माइनस d2। यू नीड टू फाइंड आउट द लॉन्गर डायगोनल, तो लॉन्गर डायगोनल विल बी d1। तो जब आप इन दोनों इक्वेशन को ऐड करोगे तो d2 d2 कैंसिल और 2d1 की वैल्यू जाएगी 2√37 प्लस 2√13, तो 2 कॉमन, √37 प्लस √13। ठीक है, 2 से 2 कैंसिल, तो आपके d1 की वैल्यू आ जाएगी √37 प्लस √13, दैट मीन्स ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है। तो आपको कितने स्टेप लिखने हैं, कितने स्टेप नहीं लिखने हैं, ये आपको डिसाइड करना है, क्योंकि फॉर्मूला जब मुझे पता है तो मैं वहां पे रफ कॉपी पे फॉर्मूला थोड़ी ना लिखूंगी। आई जस्ट मैं वहां पे सीरियसली सीधा अप्लाई करूंगी फॉर्मूला को। ठीक है। सो दिस वाज द क्वेश्चन नंबर 9 फ्रॉम द ज्योमेट्री सेक्शन, दैट मीन मेंसुरेशन 2D। एंड आपको ये दोनों फॉर्मूले पता होनी चाहिए। ठीक है। चलिए, सो लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10. So in the question, in the question number 10, just one second. I think I missed the question number 10. मैंने just options लिखे, तो हम question number 11 discuss कर लेते हैं. In the later part, मैं यहाँ पे question number 10 भी लिख दूंगी. ठीक है. चलिए, तो question number 11 देखते हैं. Question number 11 मुझे दिया है, let D and E be points on the side AB and AC respectively of a triangle. ABC, ठीक है. सच दैट बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है और बहुत प्यारे तरीके से हम इसको समझेंगे. देखो, मुझे यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, आपके पास एक ट्राइंगल गिवन है. ठीक है. दिस इज द ट्राइंगल. आई होप आई शुड यूज द ब्लैक पेन. तो ये ट्राइंगल है आपके पास एबीसी. तो इन द ट्राइंगल एबीसी, ये आपके पास ट्राइंगल एबीसी हो गया. अब इसमें दो पॉइंट दिए हुए हैं आपको, पॉइंट डी एंड पॉइंट ई. ठीक है. एडी और बीडी का रेशियो 2:1 है, और एई और सीई का रेशियो 2:3 है. ठीक है. तो आई कैन से कि अगर ये वैल्यू 2x है तो ये x है, और अगर ये 2y है तो ये 3y है. ठीक है. इफ द एरिया ऑफ द ट्राइंगल एडीई, हमें एक फॉर्मूला पता है ट्राइंगल के एरिया का, हाफ ऑफ, मतलब अगर आपके पास ये दो साइड दी हुई है ए बी और ये थीटा, तो फॉर्मूला होता है हाफ ऑफ ए बी साइन थीटा. ठीक है. यही फॉर्मूला होता है ना. एंग तो बस यहाँ पे यूज कर लीजिए इसको. तो अगर एडीई, एरिया ऑफ ट्राइंगल एडीई की अगर मैं बात करूं, तो ये हो जाएगा हाफ ऑफ 2x इंटू 2y इंटू साइन थीटा, एंड दिस इज इक्वल टू 8 स्क्वायर मीटर. राइट. आपसे पूछा है ट्राइंगल एबीसी का, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी का एरिया हो जाएगा हाफ ऑफ 2x, 3x, 2y, 3y, 5y एंड साइन थीटा. थीटा तो सेम ही रहेगा बिकॉज आई एम टेकिंग दिस एंगल, बिकॉज आई यूज दीज टू साइड्स. आपको इसका वैल्यू बताना है. बस हो गया मेरा क्वेश्चन यहाँ से. बिकॉज आई नो कि x इंटू वाई साइन थीटा का वैल्यू, 2 से 2 कैंसिल, एक्स वाई साइन थीटा का वैल्यू आ जाएगा आपके पास 2 से 4 पे कैंसिल, तो एक्स वाई साइन थीटा का वैल्यू. तो यहाँ पे आप इसमें वैल्यू रख दो. हाफ इंटू 3 इंटू 5 इज 15, एंड एक्स वाई साइन थीटा का वैल्यू 4. तो आपका आंसर बना 30 स्क्वायर मीटर. तो अल्टीमेटली आपको कौन सा फॉर्मूला इसमें यूज करना है, हाफ ऑफ ए बी साइन थीटा. ठीक है. तो यहाँ पे ये दोनों रेशियो अलग थे, सो दैट आई टुक द डिफरेंट पैरामीटर्स. यहाँ पे मैंने एक्स एक्स लिया, यहाँ पे मैंने वाई वाई लिया. बिकॉज आप इसे नहीं भी लोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है. 2 यूनिट, 1 यूनिट, यूनिट से हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो. बट मुझे एक्सप्लेन करना था, आपको समझाना था, दैट्स व्हाई आई यूज्ड एक्स एंड वाई. ठीक है. आई होप दिस इज ऑल्सो क्लियर. चलिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं. इन द क्वेश्चन नंबर 12, तो क्वेश्चन नंबर 12 आपको क्या दिया हुआ है, अच्छा सा क्वेश्चन है ये. फॉर अ 4 digit number, the sum of its digit in the thousand, hundreds and tens place is 14. The sum of its digit in the hundred, tens and unit place is 15, and the tens place is 4 more than the unit place. आपने क्वेश्चन एक बार पढ़ लो अपने आप से भी. ठीक है. वीडियो पॉज करके ट्राई करो एक बार इसको. ठीक है. एंड देन चलिए सॉल्व करते हैं. Then the highest possible 4 digit number satisfying the above condition. मैंने यहाँ पे अज्यूम किया, आई हैव टू यूज द रेड पेन क्योंकि पूरा ब्लैक ब्लैक स्क्रीन हो रहा है. तो आई टुक 4 नंबर ए बी सी डी. दिस इज यूनिट प्लेस, टेंस प्लेस, हंड्रेड प्लेस, थाउजेंड प्लेस. यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पर आपको दिया है थाउजेंड्स, मतलब ए, हंड्रेड एंड टेंस प्लेस इज 14. ठीक है. and the sum of the digit in the hundred, hundred matlab B, and tens and unit place is 15, and the tens place is 4 more than, and the tens place is 4 more than the unit place. Okay. Then the highest possible 4 digit number. अब एक चीज देखो, अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पे D की वैल्यू को x ले लिया, तो C कितना हो जाएगा, C x+4 हो जाएगा. और अगर सी एक्स प्लस, ये आपका x+4 है,
और ये वैल्यू आपकी x है, तो b की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ये बनेगा आपका 11 माइनस टू एक्स। ठीक है, ये बन जाएगा 11 माइनस टू एक्स। और a का वैल्यू कितना हो जाएगा? बिकॉज b, यहाँ पे b प्लस सी है ना, b प्लस सी का वैल्यू इधर से माइनस कर दीजिए। b का वैल्यू आपके पास कितना है? x प्लस फोर। एंड c का वैल्यू आपके पास, सॉरी, b का वैल्यू 11 माइनस टू एक्स और c का वैल्यू x प्लस, तो ये बन जाएगा आपके पास 15 माइनस एक्स। ठीक है, 15 माइनस एक्स आप इसमें से माइनस करोगे, 15 माइनस एक्स, तो ये माइनस एक्स इधर जाके प्लस एक्स बन जाएगा, तो ये वैल्यू बन जाएगी x माइनस वन। तो आपके पास चारों वैल्यू आ गई, जस्ट मैंने एडजस्ट किया इक्वेशंस को, a b c एंड d। अब मुझे क्या बताना है? हाईएस्ट पॉसिबल नंबर, मतलब जो हाईएस्ट पॉसिबल सेटिस्फाई करे इस इक्वेशन को। लेकिन एक बात बताओ, टू डिजिट तो है नहीं, सारे सिंगल डिजिट नंबर है। अगर बच्चे मैं यहाँ पे x की वैल्यू को 9 ले लूं, अगर मैं x की वैल्यू को 9 ले लूं, तो 9 प्लस 4 तो 13 हो जाएगा, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब है x की वैल्यू कितनी पॉसिबल? x की मैक्स टू मैक्स 5 पॉसिबल है, क्योंकि 5 प्लस 4 ये वैल्यू 9 हो जाएगी। ठीक है, और 11 माइनस 5 इंटू टू 10, तो ये वैल्यू 1 हो जाएगी, एंड 5 माइनस 1 इज 4। तो a की वैल्यू 4, b की वैल्यू 1, c की वैल्यू 9 एंड d की वैल्यू 5। तो जो आपका हाईएस्ट पॉसिबल 4 डिजिट नंबर है, दैट विल बी 4195। मैं एक बार और रिपीट कर देती हूँ। पहले मैंने यहाँ पे a b c d लिया, फिर उसके बाद जो कंडीशंस मुझे दिया था उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे सेटिस्फाई किया। ठीक है, एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या किया है, डी को एक्स लिया और उसके अकॉर्डिंग वैल्यू सेट की। तो योर हाईएस्ट पॉसिबल 4 डिजिट नंबर जो इस सिचुएशन को सेटिस्फाई करेगा, दिस विल बी 4195। अब हम अपना वो वाला क्वेश्चन देख लेते हैं जिसमें क्वेश्चन मिसिंग था हमारा। ओके, तो दिस वाज द क्वेश्चन नंबर 10। ठीक है, जो हमारा रह गया था। तो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? 3 पॉजिटिव इंटीजर x, y एंड z आर इन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। डरना नहीं है, क्वेश्चन प्रोग्रेशन से है तो ऐसा नहीं है कि डिफिकल्ट होगा। चलो देखते हैं इस क्वेश्चन को। एक्स वाई जेड अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है, y माइनस एक्स इज ग्रेटर देन 2 है, एंड एक्स वाई जेड इज इक्वल्स टू 5x प्लस वाई प्लस जेड है। बिकॉज इफ एक्स वाई एंड जेड आर इन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, तो बहुत सिंपल सी बात है ना कि इन तीनों का जो सम होगा वो मिडिल टर्म y एंड इंटू 3 होगा। ठीक है, बिकॉज इफ द नंबर्स आर इन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, देन सम विल बी द नंबर ऑफ टर्म्स इनटू द मिडिल टर्म। तो यहाँ पे इन तीनों के प्लेस पे आई कैन राइट द 3y, राइट। तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स वाई जेड इक्वल टू दिस, y से y कैंसिल, तो एक्स जेड की वैल्यू आ जाएगी 15। तो आप इसे ब्रेक करो, बिकॉज 3 पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, दीज आर नॉट द वैल्यू इन द डेसिमल फॉर्म, दीज आर द इंटीजर। तो देयर आर ओनली पॉसिबिलिटीज कि हम यहाँ पे 1 इंटू 15 हो सकता है या फिर 3 इंटू 5 हो सकता है। इसके अलावा तो और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। एंड मुझे यहाँ पे दिया हुआ है कि आपके पास, तो अगर हमारे पास x, y और z, अगर x की वैल्यू मैं यहाँ पे 1 लेती हूँ और y की वैल्यू, z की वैल्यू को 15 लेती हूँ, तो आपके पास y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? हाँ भाई, y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? क्योंकि ये हमारे पास में, अगर वैसे भी y की हमें जरूरत भी नहीं है, y की हमें जरूरत भी नहीं है अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पर लेकिन मुझे ये दिया हुआ है देन z माइनस एक्स, लेकिन कंडीशन ये है कि y माइनस एक्स इज ग्रेटर देन 2। ठीक है, y माइनस एक्स इज ग्रेटर देन 2। तो अगर आप यहाँ पे कंडीशंस को देखो, तो सिर्फ एक पॉसिबल कंडीशंस में है जिसमें y माइनस एक्स ग्रेटर देन 2 बनेगा आपका, क्योंकि ये 3 और 5 हो रहा है आपके पास में x और z की वैल्यू, क्योंकि बिकॉज आई नो कि y इज इक्वल्स टू x प्लस जेड बाई 2 है। तो अगर आप यहाँ पे 3 प्लस 5 8/2, तो यहाँ पे y की वैल्यू को 4 कर दोगे। अगर आप x की वैल्यू को यहाँ पे 3 लेते हो और z की वैल्यू को 5 लेते हो, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? x प्लस जेड बाई 2, तो 4 हो जाएगा। So y minus x is not greater than 2. That means this condition will not be satisfied. The only condition is x is 1 and z is 15. So z minus x का वैल्यू कितना हो जाएगा? z minus x का वैल्यू हो जाएगा 14। तो मैंने कैसे किया है एक बार फिर से देख लो। एक्स वाई जेड इज इक्वल्स टू 5 इफ दीज थ्री टर्म्स आर इन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, सो सम ऑफ दीज थ्री टर्म्स विल बी इक्वल टू 3y। y से y कैंसिल, एक्स जेड की वैल्यू हो जाएगी आपके पास में यहाँ पे 15।
ठीक है, तो एक्स जेड की वैल्यू 15 है, तो देर आर टू पॉसिबिलिटी, या तो 1 into 15 हो सकता है या 3 into 5 हो सकता है। अगर x और z की वैल्यू ये है तो y इस केस में 4 होगा, क्योंकि सॉरी, यहाँ पे वैल्यू ऐसे लिखती हूँ मैं, रुको जस्ट 1 सेकेंड। अगर x की वैल्यू 3 है और z की वैल्यू 5 है, तो y क्या होगा, y होगा x प्लस जेड बाई टू, क्योंकि अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है, तो y की वैल्यू 4 हो जाएगी। नॉट पॉसिबल, क्योंकि y माइनस एक्स इज ग्रेटर देन 2, तो दिस कंडीशन विल नॉट सेटिस्फाइड। सो इट मीन्स x की वैल्यू 1 और z की वैल्यू 15 होगी। So z minus x is 14. So answer is option number C. So these were the 4 questions from the slot 2 CAT 2021. And stay tuned. In the next video, I will discuss the question from the, I will solve from question number 30. So thank you so much, guys. Bye bye. Take care.